हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज मेरे फार्म का 15वां दिन है। सभी को मेरा नमस्कार। पोल्ट्री मैनेजर में आपका स्वागत है। फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूँ दोस्तों आपके लिए। मैं कोशिश यही करूँगा कि आपको हर रोज़ वीडियो मिलता रहे, एक एक दिन का नॉलेज आपको मिलता रहे। मैं यही चाहूँगा कि मैं पर डे आपके लिए एक नया वीडियो लेके आऊँ, जब तक कि मेरा ये बैच नहीं निकल जाता। आज मैंने फिर से लीवर टॉनिक लगाया है 15वें दिन। जब भी प्री स्टार्टर स्टार्टर के बीच में, जैसे अपन प्री स्टार्टर ख़त्म होता है, अगर स्टार्टर लगाते हैं तो ये काफ़ी थोड़ा स्टार्ट प्री स्टार्टर से थोड़ा हेवी दाना होता है, इसलिए लीवर टॉनिक लगाया ताकि इनके लीवर में कोई इफ़ेक्ट ना हो। और दोस्तों, ड्रिंकर और फीडर को हाइट के अकॉर्डिंग सेट करिएगा, नहीं तो बच्चों में लंगड़ापन हो सकता है। इन जहाँ तक ये पहुँच सकते हैं वहाँ तक आप इनको ऊंचाई बढ़ाते रहें। और गर्मियों के मौसम में फार्म के अंदर सुबह 11 के बाद 5 बजे तक अंदर ना जाए। अगर आप अंदर जाओगे किसी कारणवश तो बच्चों में स्ट्रेच आएगा, बच्चे भगेंगे तो अटैक आ सकता है। मेरा तो यही कहना है कि आप फार्म के अंदर 11 बजे से पहले पहले फीडर ड्रिंकर भर दीजिएगा। जो भी मेडिसिन लगानी हो वो 11 बजे से पहले पहले लगा देगा। फार्म के पर्दे ओपन रखिएगा ताकि इनको बराबर हवा मिल सके, क्योंकि फार्म के पर्दे ऊपर से ओपन रखिएगा, क्योंकि गर्म हवा हमेशा नीचे से ऊपर ही जाती है, तो ऊपर गर्म हवा बनी रहेगी तो फार्म में गर्मी फैलेगी। इसलिए आप ऊपर से ओपन रखिएगा फार्म के पर्दे, ताकि हवा आर पार हो सके, फार्म में थोड़ा ठंड रह सके। गर्मियों के मौसम में 35 डिग्री सेल्सियस तापमान है अभी आज मेरे फार्म का। तो मैं अभी इनको फोगर वगैरह तो नहीं चला सकता, अभी 20 दिन तो नहीं चलाऊँगा। 20 दिन के बाद अगर मुझे लगा कि गर्मी है तो चलाऊँगा। अभी चिक्स छोटे हैं। आज 15वां दिन है। आज मेरे चिक्स का वेट 500 ग्राम आ रहा है और अभी तक 15वें दिन तक मोर्टेलिटी 2 की हुई है। 510 चिक्स है दोस्तों, अभी तक 2 की मोर्टेलिटी हुई है। मैनेजमेंट अगर आप अच्छा करोगे, अच्छी देख रेख करोगे तो कोई, मैं आपको गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। समय समय पे आप इनके पे ध्यान दोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। फीडर ड्रिंकर को आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। टेम्परेचर आप देखते रहिए, रात को भी देखते रहिए, दिन में भी देखते रहिए। फार्म की ह्यूमिडिटी भी देखते रहिए। और कुछ बच्चे लंगड़े हो गए थे, इसलिए मैंने आज मेडिसिन में कैल्शियम लगाया है दोस्तों, क्योंकि कैल्शियम के कारण भी होता है लंगड़ापन, इसलिए मैंने आज कैल्शियम लगाया है दोस्तों। तो मैं यही कहना चाहूँगा, अगर बच्चों में कैल्शियम की कमी है या लंगड़ेपन ज़्यादा हो रहा है तो आप इनको कैल्शियम की दवा दे सकते हो। 500 चिक्स के अंदर 100 ml आप लगा दीजिएगा। मैं तो इन्हीं ड्रिंकर में लगाता हूँ, टंकी में नहीं डाला मैंने, इन्हीं ड्रिंकर में लगा दिया है। ये ख़त्म होते ही मैं ड्रिंकर चालू कर दूँगा ऑटोमेटिक। तो दोस्तों, मेरा यही कहना है कि आप कोई भी किसी भी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे बताइएगा, कमेंट सेक्शन में बोलिएगा, मैं आपको उसका जवाब ज़रूर दूँगा।
और मैं यही कहना चाहूँगा कि आप मुझे पूछे तो मैं आपको बताऊँ। तो दोस्तों, आपको कहने का मतलब यही है कि फार्म की देख रेख आपको खुद को करनी पड़ेगी, क्योंकि इसमें मेहनत ज़्यादा है दोस्तों, रिस्क ज़्यादा है। इसलिए पोल्ट्री फार्मिंग में यही है दोस्तों, मेहनत है के ऊपर है सब। बच्चे काफ़ी हेल्दी दिख रहे हैं, आप देख ही रहे हो, दाना बराबर खा रहे हैं। मैनेजमेंट अच्छा हो तो दोस्तों कोई दिक्कत होती नहीं है वैसे। तो मेरा कहने का मतलब यही है बस। अब आपसे मैं जल्दी विदा ले पाऊँगा, ये वीडियो मैं जल्दी से ख़त्म करता हूँ। तो दोस्तों, आपको वीडियो मेरी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर और मुझे सब्सक्राइब कीजिएगा ज़रूर, और बेल आइकन को दबाइएगा ताकि मेरा नया वीडियो आपके नोटिफिकेशन पे आ जाए। नमस्कार।